अगर आपके फ़ोन में भी दोस्तों साउंड प्रॉब्लम है, वीडियो या म्यूजिक या रिंगटोन वगैरह कुछ नहीं बजता है, कॉल आता है तब भी आवाज़ नहीं आता है, यानी किसी भी प्रकार से आपके फ़ोन में साउंड नहीं बज पा रहा है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करोगे यही इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूँ। इसके लिए दोस्तों करना क्या है, एक दो सेटिंग मैं आपको बताऊँगा जिन्हें आपको फॉलो करना है। तो पहले नंबर पर आप अपने फ़ोन की दोस्तों सेटिंग को ओपन कीजिए और यहाँ पर आइए, यहाँ पर मिलेगा साउंड वाइब्रेशन। सभी फ़ोनों में साउंड वाइब्रेशन मिलता है ऊपर ही, तो यहीं पे क्लिक करना है और यहाँ पे दोस्तों देखोगे 3-4 लाइनें देखने को मिलेंगी जो ये दोस्तों आपकी वॉल्यूम को तेज करती हैं। ठीक है, तो एक एक करके यहाँ पे दोस्तों आपको बढ़ाना है। ठीक है, अब दोस्तों आपको करना क्या है, इतना कर देने के बाद में एक तुरंत उसी के नीचे देखोगे डू नॉट डिस्टर्ब के नाम से ऑप्शन होगा। ठीक है, तो इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे देखना है ये डू नॉट डिस्टर्ब दोस्तों ऑन तो नहीं है। अगर ऑन होगा तो यहाँ पे देखोगे एक निशान सा दिख जाता है, हो सकता है चांद की तरह बना हो या इस प्रकार का, हर फ़ोन में थोड़ा सा अलग देखने को मिलता है। तो ये अगर ऑन हो तो इसे आपको बंद करना है। ठीक है, इतना कर लोगे आपका सक्सेसफुली ठीक हो जाएगा। फिर भी नहीं ठीक होता है तो सिंपली आप अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन कीजिए और यहाँ पे आइए नीचे। ठीक है, या दोस्तों आप यहाँ पे सर्च बार का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको लिखना है रीसेट। ठीक है, इस प्रकार से रीसेट लिखोगे तो यहाँ पे मिलेगा रीसेट ऑल सेटिंग। ठीक है, तो इसी पे क्लिक करना है और यहाँ पे फिर से मिलेगा रीसेट ऑल सेटिंग। यहाँ पे फैक्ट्री डाटा रीसेट नहीं करना है, आपके फ़ोन का कुछ नहीं जाएगा, रीसेट ऑल सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ रीसेट ऑल सेटिंग पे फिर से क्लिक करना है। जो भी आपका स्क्रीन लॉक हो उसे यहाँ पे डालना है और डालने के बाद में दोस्तों आपको रीसेट ऑल सेटिंग पे फिर से क्लिक कर देना है। ठीक है, आपका फ़ोन थोड़ी देर के लिए स्विच ऑफ होगा, कुछ भी जाएगा नहीं और ऑन हो जाएगा। ठीक है, जो भी गड़बड़ हुई होगी सेटिंग वगैरह वो ठीक हो जाएगी और आपका साउंड 100% दोस्तों बजने लगेगा, आवाज़ आने लगेगी। और दोस्तों जैसे आपके फ़ोन की सेटिंग रीसेट हो जाएगी तो दोस्तों आपके फ़ोन का कुछ जाता तो नहीं है, लेकिन न्यू सेटिंग हो जाती है, तो हो सकता है आपको स्क्रीन लॉक नए बनाने पड़े और कुछ आपका जाएगा नहीं। और दोस्तों अगर स्विच ऑफ ना हो तो आप अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ कर लीजिएगा, उसके बाद में ऑन कर लेना, आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी।